हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवम तिवारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल बाजार आर्ट के। आज की इस वीडियो में हम कॉन्फ़िगर करेंगे एक बजट रेंज का पीसी। अब यह कितना खास है, जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, बात करें यदि हम अपने बजट पीसी की, तो बजट पीसी में सबसे पहले हम बात करते हैं मॉनिटर की। तो मॉनिटर में मैंने यहाँ चॉइस किया है LG का 19M38H। ये फ्रेंड 18.5 इंचेस का LED मॉनिटर है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमें साइज देखने को मिलता है वो 18.5 इंचेस का 47 सेंटीमीटर। कलर जो डेप्थ है वो है 16.7 मिलियंस। और यहाँ पे जो हमें रेजोल्यूशन देखने को मिलता है वो है HD। इस मॉनिटर का जो रिस्पॉन्स टाइम है वो 5 मिली सेकेंड है। और यहाँ पे जो इनपुट सिग्नल्स है वो हमें VGA और HDMI पोर्ट दोनों ही मिलते हैं। फ्रेंड्स, यदि हम यहाँ पे बात करें इसके कुछ एक्स्ट्रा स्पेसिफिकेशन की, तो यहाँ हम देख सकते हैं जो हमें ब्रांड मिल रहा है वो है ST। कलर में ब्लैक मिल रहा है। हाइट और विड्थ की बात करें तो यहाँ पे हमें 5.7 सेंटीमीटर की हाइट मिलती है और विड्थ की बात करें तो 27.8 सेंटीमीटर की यहाँ पे विड्थ मिलती है। स्क्रीन का जो साइज मिलता है वो 18.5 इंचेस। वेट की बात करें तो 2.82 kgs का है। फ्रेंड, यहाँ पे जो नोटिस करने वाली बात है वो है इसका पावर। यहाँ पे हमें 1.5 वॉट्स पर आवर्स पे मिलता है। यहाँ पे फ्रेंड जो पावर का सोर्स है वो AC है। और फ्रेंड जो इसका मॉडल नंबर है वो है 19M38H। तो फ्रेंड्स, बात करें यदि इसके हम प्राइस की, तो ये हमें मिलता है 5242 रुपए में। और फ्रेंड्स, इसको Amazon पे बहुत से सेलर सेल कर रहे हैं और इसका मिनिमम प्राइस है वो 5230 रुपए है। और मैं सजेस्ट करूंगा आपको, यदि आप एक बजट रेंज का पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो आपकी रेंज में ये मॉनिटर बेस्ट मॉनिटर है, आप इसको ले सकते हैं। आप इसको लेना चाहते हैं या फिर इसके स्पेसिफिकेशन को चेक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां जाके इसके स्पेसिफिकेशन को चेक कर सकते हैं और इसे बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हम अपने अगले मॉनिटर की, जो है डेल का E2016 HV 20 इंचेस। फ्रेंड्स, ये मॉनिटर मैं आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ कि यदि लार्ज साइज की मॉनिटर चाहिए लाइक 20 इंचेस तो आप इस मॉनिटर को भी बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमें रेजोल्यूशन देखने को मिलता है वो मिलता है 1600x9000 का। HD से थोड़ा ऊपर अल्ट्रा HD के बीच में, मतलब ये HD और अल्ट्रा HD के बीच में आपको यहाँ पे हमें रेजोल्यूशन देखने को मिलता है। फ्रेंड, बात करें यदि हम इसके साइज की, तो यहाँ पे हमें 20 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे टेक्नोलॉजी हमें LED मिलती है। और वेट की बात करें तो ये 3 किलो के अप्रोक्स में मिलता है। और फ्रेंड्स, रिस्पॉन्स टाइम की बात करें तो यहाँ पे हमें 5 मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा है। और फ्रेंड्स, यदि बात करें इसके मॉडल नंबर की, तो यहाँ पे हमें E2060 HV इसका मॉडल नंबर है। ये भी यदि आप बजट रेंज का पीसी बिल्ड करते हैं तो आप डेल का E2060 HV ले सकते हैं। यदि आप लार्ज मॉनिटर खरीदना चाहते हैं या फिर आप गेमिंग के शौकीन हैं और आप बजट रेंज का पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो आप इसे भी बाय कर सकते हैं। फ्रेंड, जो उसका जो प्राइस है वो है 5590 रुपए। आपको ये Amazon में अवेलेबल है और फ्रेंड्स, Amazon में अभी ये नंबर 1 बेस्ट सेलर की लिस्ट में है। यदि फ्रेंड्स आप इसके स्पेसिफिकेशन को चेक करना चाहते हैं और इसे बाय करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप वहां जाके इसके स्पेसिफिकेशन को चेक कर सकते हैं और वहां से बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हम अगले पार्ट्स की। Zebronic का मदरबोर्ड G31 सॉकेट 775। यहाँ फ्रेंड्स मैंने 775 सॉकेट इसलिए लिया हुआ है क्योंकि जो हमारा बजट है वो बहुत ही कम है। 10,000 रुपए या 11,000 रुपए 12,000 रुपए में आपको 775 सॉकेट से ही काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि यदि आप 1155 सॉकेट पे जाते हो तो आपका बजट बढ़ जाता है और वहां पे आप हैवी प्रोसेसर भी यूज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे मैं अभी आपको 775 सॉकेट लेने के लिए सजेस्ट करूंगा। और 775 सॉकेट में Zebronic का मदरबोर्ड है जो G31 बहुत बजट रेंज में अवेलेबल है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। तो यहाँ पे जो हमें चिपसेट मिलता है वो G31 मिलता है। सपोर्टेड रैम है जो हमें DDR2 के हमें 2 स्लॉट्स मिलते हैं। LGA 775 मिलता है। यहाँ पे हमें 1333 FSB मिलता है। 5.1 के ऑडियो, LAN 2 SATA और PCIe स्लॉट्स भी मिलते हैं। फिर यहाँ पे मैंने Zebronic का G31 इसलिए सिलेक्ट किया हुआ है क्योंकि हमारे बजट रेंज में ये हमारा कंपेटेबल बैठ जाता है और ये लाइट वेटेड है। और बात करें यदि हम Zebronic की, तो Zebronic भी बहुत अच्छा ब्रांड है, इसको हम ले सकते हैं। फ्रेंड्स, बात करें इसके हम प्राइस की, तो ये हमें 1885 रुपए में हमें Amazon पे अवेलेबल है। यदि आप इसको बाय करना चाहते हैं तो सभी प्रोडक्ट की मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से जाके इसको बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके अगले कंपोनेंट की, जो है प्रोसेसर। यहाँ फ्रेंड्स मैंने प्रोसेसर जो चॉइस किया है वो इंटेल का कोर 2 ड्यू है, जिसका मॉडल नंबर है E8500। डुअल कोर प्रोसेसर है फ्रेंड्स। यहाँ पे फ्रेंड्स जो हमें देखने वाली बात है तो वो है 3.16 गीगाहर्ट्ज की यहाँ पे हमें स्पीड मिलती है। 6 MB का L2 कैशे मिलता है और यहाँ पे जो हमें
1333 मेगाहर्ट्ज की FSB एंड LG सॉकेट 775 देखने को मिलता है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की। तो यहाँ सिंपली लिखा हुआ है इंटेल कोर 2 मॉडल नंबर, डुअल कोर प्रोसेसर 3.1 गीगाहर्ट्ज का, 6 MB का कैशे है, L2 है, 1333 FSB के साथ LG का 775 सॉकेट मिलता है। दिस प्रोसेसर इज कंपेटेबल ओनली G31 तो हमारा जो बोर्ड है वो G31 ही है। यहाँ फ्रेंड्स मैंने इंटेल का कोर 2 इसलिए चॉइस किया हुआ है क्योंकि यहाँ पे जो हमें स्पीड मिलती है 3.16 गीगाहर्ट्ज की, वो हमें बहुत अच्छी मिल रही है और इसका जो प्राइस है वो 414 रुपए है मात्र। तो आप यदि इसको भी खरीदना चाहें तो इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट की, जो है हमारा CPU फैन। फ्रेंड यहाँ पे यदि हम CPU फैन की बात करें तो यहाँ पे मैंने Zebronic का कूलिंग फैन लिया हुआ है EZ 775 में, और किसी भी मदरबोर्ड में इंटेल के हो गए, Zebronic का, Asus का, गीगाबाइट का, किसी भी मदरबोर्ड में फिट हो जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड जो मैं ले रहा हूँ कूलिंग फैन वो Zebronic का ले रहा हूँ, जिसका प्राइस है 250 रुपीज। इसको भी बाय करने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं अगले पार्ट्स की। तो फ्रेंड्स अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो है रैम। तो यहाँ पे मैंने किंगस्टन की वैल्यूएबल रैम KVR 800D2 N6 2GB की 800 मेगाहर्ट्ज की ली हुई है DDR2। फ्रेंड यहाँ नोटिस करने वाली बात यह है कि यहाँ पे मैंने DDR2 रैम ली हुई है। जो हमारा मदरबोर्ड है वो हमारी DDR2 रैम को सपोर्ट करता है। तो फ्रेंड्स आप रैम को बाय करने से पहले एक बार चेक कर लीजिए कि आपके मदरबोर्ड में कौन सी रैम सपोर्टेबल है। तो यहाँ पे हमारा जो मैक्सिमम रैम सपोर्टेबल है वो DDR2 है, तो यहाँ पे हमने DDR2 रैम ली हुई है। यहाँ बात करी थी हम किंगस्टन की, तो ये वैल्यूएबल रैम है, बहुत ही अच्छी है। 550 रुपए में आपको 2GB रैम मिल जाती है। और फ्रेंड यदि हम रैम की बात करें तो यहाँ पे हमें 800 मेगाहर्ट्ज की स्पीड मिलती है, जो कि बहुत अच्छी स्पीड है। यदि फ्रेंड इसको आप बाय करना चाहें तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हमें अगले कंपोनेंट की, जो है हार्ड डिस्क। तो यहाँ पे हार्ड डिस्क में फ्रेंड्स मैंने 2 हार्ड डिस्क चॉइस की थी, लेकिन एक सीगेट की थी, एक VD थी। तो मैं ऑलवेज वेस्टर्न डिजिटल के साथ जाना पसंद करता हूँ। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि यदि आप हार्ड डिस्क लेना चाहें वेस्टर्न डिजिटल की KVR ब्लू ले। फ्रेंड्स बात करें हार्ड डिस्क की, जो मेन पॉइंट होता है वो है RPM। यहाँ पे हमें 7200 RPM की स्पीड मिलती है। यहाँ फ्रेंड RPM की बात करें तो RPM का जो फुल फॉर्म होता है वो रिजोल्यूशन पर मिनट होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स हमें ये SATA पोर्ट के साथ अवेलेबल है। फ्रेंड्स यदि बात करें हम इसके प्राइस की तो ये 1261 रुपीज में अवेलेबल है। फ्रेंड्स यदि आप इसको बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां से आके इसको बाय कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं अगले कंपोनेंट की। यहाँ पे बात आती है कैबिनेट की। तो कैबिनेट में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कैबिनेट को यदि आप ऑफलाइन मार्केट से ही लें तो आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि ऑनलाइन मार्केटिंग में जो कैबिनेट मिलते हैं वो बहुत ही हैवी रेंज के मिलते हैं और यहाँ पे जो आपको प्राइस देखने मिलेगा वो भी बहुत हैवी मिलेगा। यदि आप अपने पीसी को इन्हें दिखाना नहीं चाहते कि आपका पीसी जो है वो है चीपर पीसी है, तो यहाँ पे आप BBC का 066BB गेमिंग कैबिनेट ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स यदि आप ये कैबिनेट लेते हो और आप अपने घर में जब रखते हो तो लगेगा नहीं फ्रेंड्स कि ये आपको 10 से 12 हजार रुपए का पीसी है। तो फ्रेंड ये कैबिनेट को यदि आप लेना चाहते हैं 100 रुपए अवेलेबल है। यदि आप इसको लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां से ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको बिल्कुल आप ऑनलाइन कैबिनेट लें, क्योंकि ऑनलाइन में कैबिनेट बहुत ही ज्यादा महंगे मिलते हैं। आप ऑफलाइन मार्केट में किसी भी दुकानों पे मल्टीपल दुकान में जाइए, आपको 500 से 1000 रुपए के रेंज में आपको बेस्ट कैबिनेट मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको कैबिनेट की बात करें तो आपको कैबिनेट के साथ साथ आपको SMPS भी मिल जाता है। यदि आप नॉर्मल आप होम यूज के लिए पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा तो आप नॉर्मल सा कैबिनेट भी ले सकते हैं और कैबिनेट के साथ आपको SMPS भी फ्री मिल जाता है। तो ये 1000 रुपए की रेंज में आपको यहाँ पे कैबिनेट मिल जाएगा। और यदि फ्रेंड्स अपने फ्रेंडों को ये नहीं बताना चाहते हैं कि आपको जो पीसी है वो चीपर पीसी है, तो आप इस गेमिंग कैबिनेट को भी ले सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके प्राइस की। तो ये हमें 2100 रुपए में अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप वहां से बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिर आप ये इंटेल का पीसी कैबिनेट IT218 विद SMPS ले सकते हैं। ये फ्रेंड्स आपको 1805 रुपए में मिलेगा। इसमें आपको SMPS भी मिल जाएगा और प्लेन बॉडी है इसकी, ऑफिस में रखने के हिसाब से फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। तो फ्रेंड यदि आप इसको लेना चाहें तो आप इसको भी खरीद सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप जाके वहां चेक कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं अब हम अपने कीबोर्ड और माउस की। तो यहाँ पे मैंने कीबोर्ड और माउस चॉइस किया है, वो है Zebronic का जुड़वा 560। फ्रेंड इसमें आपको USB कीबोर्ड और माउस दोनों के USB पोर्ट मिलते हैं, वायर्ड कीबोर्ड मिलते हैं। बात करें यदि हम इसके स्पेसिफिकेशन की तो यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया कीज भी देखने को मिलती है। और आप यदि इसको बाय करना चाहते हैं तो 499 रुपए में ये Amazon पे अवेलेबल है, आप इसको भी ले सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हम अपने
एक ऑप्शनल कंपोनेंट की जो है डीवीडी राइटर। यदि फ्रेंड्स आपको नीड है, आपको ऐसा लगता है कि आपके ऑफिस में या फिर आप जो भी पीसी बिल्ड कर रहे हैं उसमें आपको डीवीडी राइटर की नीड रहेगी, तो आप एसोस का इंटरनल डीवीडी राइटर ले सकते हैं। 990 रुपए में मिलेगा। फ्रेंड, डीवीडी राइटर लेने से पहले आप ये जरूर चेक कर लीजिएगा कि वो डीवीडी राइडर हो, नॉट अ रीडर हो, कि रीडर और राइटर दोनों में बहुत ही डिफरेंट होता है। फ्रेंड, रीडर जो होता है उसमें से हम डीवीडी को रीड कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल लूं मैं, यदि आप कोई डीवीडी लाए हुए हैं और आप डीवीडी को सिर्फ रीड कर सकते हैं, जैसे उसमें मूवी डली हुई तो मूवी देख सकते हैं बस, उसमें कुछ भी एडिट नहीं कर सकते। और डीवीडी राइटर होता है तो आप ब्लैंक डीवीडी में कुछ भी डेटा को ट्रांसफर करके स्टोर कर सकते हैं और बंद कर सकते हैं। फ्रेंड, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ले तो आप डीवीडी राइटर लें। फ्रेंड्स, बात करें इसके प्राइस की तो यह हमें 990 रुपए में अवेलेबल है, और यदि इसकी मिनिमम प्राइस की बात करें तो यहाँ पे हमें 940 रुपए में भी अवेलेबल है। तो फ्रेंड, इसको यदि आप बाय करना चाहते हैं तो इसको मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप वहां से बाय कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।